अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप लोग कैसे हो? काफ़ी अर्से के बाद वीडियो बना रहा हूँ और अभी मैं हूँ कोयटा में। कोयटा से बाहर निकले, काफ़ी सर्दी है, इसीलिए थोड़ा लपेट के रखा हुआ है अपने आप को। आपको ये जगह दिखा देता हूँ। जी तो दोस्तों, ये जगह इसको कहते हैं अपना ग्रीन पाकिस्तान फैमिली पार्क। तो ये कोयटा से कोई 20-23 किलोमीटर का रास्ता है
लेकिन टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है, घंटा लग जाता है। और क्योंकि रास्ता सही नहीं है, थोड़ा रास्ता ख़राब है, इस वजह से थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। कोई 1 घंटा लग जाता है बंदा यहाँ पे पहुँचता है। तो ये मेन एंट्री गेट है, यहाँ से एंट्री होती है। तो आगे चल के आपको दिखाते हैं पार्क कैसा है। जी तो ये पार्क के अंदर एंट्री, और यहाँ पे ये एंट्री फीस लगी हुई है। तो ये भाई साहब जो है यहाँ के वॉचमैन है। ये जगह मेरे ख्याल से गर्मियों में आने के लिए अच्छी जगह है, क्योंकि सर्दियों में यहाँ पे बहुत सर्दी होती है और यहाँ पे है भी कोई नहीं। और यहाँ पे आप लोग नाइट भी गुजार सकते हो। यहाँ पे आप बुकिंग करके आप आके नाइट गुजार सकते हो और अपनी फैमिली के साथ भी आ सकते हो। काफ़ी अच्छी जगह है। ये काफ़ी अच्छी सी सेटअप इन्होंने दी हुई है। तो ये अगर ये वैसे भी गर्मियों के मौसम के लिए, सर्दियों में ये जगह सही नहीं है बिलखसूस। अगर आप यहाँ पे नाइट गुजारना चाहते हो तो बिल्कुल भी सही नहीं है, ठीक है ना। ये यहाँ पे इन्होंने एक थोड़ा सा छोटा सा तालाब की शक्ल का बनाया हुआ है और दरमियान में ये जगह भी बनाई हुई है। शायद बुकिंग करके आप यहाँ पे बैठ सकते हो। काफ़ी खूबसूरत बनाया हुआ है। पानी के साथ में ये बेंचेस भी लगा के रखे हुए हैं इन्होंने। और बच्चों के लिए झूले शूले काफ़ी ज़्यादा है। तो गर्मियों में आप ज़रूर यहाँ पे आएगा। ग्रीन पाकिस्तान फैमिली पार्क, कोयटा सिटी से कोई 45 मिनट का रास्ता है। गर्मियों में जो है ये जगह काफ़ी ग्रीन होगी, क्योंकि अभी सर्दी का मौसम है तो घास वगैरह सब सूख चुके हैं। तो अभी आपके लिए थोड़ी देर बाद वहाँ पे भी मैं जाऊँगा ऊपर। इस चोटी पे भी जाने की कोशिश करूँगा, देखते किस तरह होता है। तो आपको दिखाता हूँ मैं। जी तो यहाँ पे झूलों के साथ साथ यहाँ पे पता नहीं कुछ बनाया हुआ है। तो अभी जाके देखते क्या है। जी ये तो स्विमिंग पूल बनाया हुआ है, जो कि सूखा पड़ा है स्विमिंग पूल। अगर इस जगह को थोड़ा सा मेंटेन करके रखा जाए तो काफ़ी अच्छी जगह है। और ये बिल्ली भी काफ़ी लंबे टाइम से जो है मेरे पीछे पीछे आ रही, पता नहीं क्या।
जी तो दोस्तों अभी मैं आप लोगों को ये जो छोटी दिख रही है यहाँ पे आप लोगों को ले जाऊंगा, दिखाता हूँ ऊपर से सीनरी व्यू कैसे नज़र आता है और थोड़ी बहुत और वीडियो। बस छोटी सी मुख्तसर सी जगह है, पार्क है, यहाँ पे आप लोग कैंपिंग भी कर सकते हो नाइट में। तो यही आपको आज दिखा रहा हूँ मैं। सर्दी काफ़ी ज़्यादा है, सर्दियों में मत आना आप लोग, ठीक है ना। वहाँ पे ऊपर कुछ कानकनी वगैरह भी हो रही, पता नहीं किस चीज़ की है। तो ऊपर से शायद थोड़ा और क्लियर व्यू आप लोगों को दिखा देते। आप लोग वो देख सकते हो, आप लोग पीछे कानकनी वगैरह चल रही है मेरे ख्याल से। वहाँ से उतर के आप लोगों को शायद इसके पीछे भी ये जो बंद बनाया हुआ है इस लोगों ने यहाँ पे, शायद थोड़ा उसके पीछे पानी हो, शायद ना हो। चले पहले आपको वही दिखा देते हैं। तो काफ़ी सुनसान इलाके है। यहीं पे कुछ सर्दियों का मौसम है, कुछ माइनर्स के अलावा यहाँ पे जो पार्क का वॉचमैन था, शायद इनके अलावा कोई भी ना हो यहाँ पे, क्योंकि ठंड भी है और खामोशी भी ज़्यादा है। इस पे अल्लाह करे कि मैं यहाँ से चढ़ सकूँ, देखते हैं। हाँ जी था। यहाँ पे बारिश का पानी रोकने के लिए ये बंद बनाई हुई है उन्होंने। तो यहाँ पे लगता है काफ़ी लंबे अरसे से कोई बारिश वगैरह नहीं हुई है। और यहाँ पे आई एम श्योर ना कि यहाँ पे खानपीन नहीं हो रही है, क्योंकि यहाँ से एक सुरंग निकला हुआ है। और जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि ये पहाड़ों का रंग जो चेंज हुआ पड़ा है, तो फॉर श्योर के यहाँ पे कुछ है नीचे। तो मुझे कुछ पता नहीं क्या होगा, लेकिन कुछ है यहाँ पे। वो सामने बिल्कुल पार्क है, अच्छी जगह है। मुझे वहाँ पे चोटी पे जाना है, आप लोगों को व्यू दिखाना है कि वहाँ से व्यू कैसा है आजू बाजू का। फिर देखते हैं। अभी से मेरा सांस फूला जा रहा है, तो मैं आहिस्ता आहिस्ता चढ़ने की कोशिश करूँगा। थोड़ा सा रहता है और काफ़ी मेरी सांस फूली हुई है, तो बात नहीं कर सकता। अच्छा तो दोस्तों इसी के साथ आपसे इजाज़त चाहता हूँ। आपसे फिर अगले वीडियो में मुलाकात होगी। काफ़ी लंबे अरसे से मैं वीडियो नहीं बना सका। कोशिश करूँगा कि जल्दी जल्दी वीडियोस आप लोगों के लिए अपलोड कर दूँ। नए जगहों का एक्सप्लोर करूँगा मैं। फिर देखते हैं कि कौन कौन सी जगह हमें यहाँ पे कोयटा पाकिस्तान में कौन कौन सी जगहों पे मैं जा सकता हूँ। जितने अरसे के लिए मैं आया हूँ, काफ़ी लंबे अरसे के बाद आया हूँ, तो आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड करूँगा। क्योंकि वहाँ से तो मेरे लिए वीडियोस अपलोड करना इसलिए मुश्किल था कि मैं काम पे जाता था। तो आज के बाद से देखता हूँ, कोशिश करता हूँ कि आप लोगों के लिए मज़ीद वीडियोस अपलोड कर सकूँ। तो अपना ख्याल रखिएगा।
आपसे अगले वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।